Hello everyone and welcome to this lecture on preparation of haloalkanes and haloarenes. This is the fifth lecture on topic haloalkanes and haloarenes. Hopefully aapne reactions of haloalkanes and haloarenes acche se kar li hongi. Some of the concepts which we saw in those reactions, specifically electrophilic substitution and electrophilic substitution reactions, will be used over here as well. So let's start without wasting much time and let's see what are the different ways in which we can prepare haloalkanes and haloarenes. Haloalkanes can be prepared in many ways. Perhaps the most common and most powerful way of preparing haloalkanes is from alcohol. But alkyl halides can also be prepared using hydrocarbons and halogen exchange. In this lecture, we will start with the preparation of haloalkanes using halogen exchange and then move on to hydrocarbons and finally look at preparation using alcohol. Preparation by halogen exchange. Jaise ki naam suggest kar raha hai, in this reaction, one halogen is replaced by a different type of halogen. And this is mainly used for preparation of alkyl iodides. ये रिएक्शन हम लोगों ने रिएक्शंस ऑफ हेलोअल्केन्स जब पढ़ रहे थे उसमें भी देखा था. दिस इज एन एग्जांपल ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. नाउ एंड दिस रिएक्शन इज आल्सो नोन एज फिंकलस्टेन रिएक्शन. इस रिएक्शन में क्या होता है कि वी प्रिपेयर अल्काइल आयोडाइड यूजिंग अल्काइल क्लोराइड और अल्काइल ब्रोमाइड विथ सोडियम iodide in dry acetone as a solvent. Now acetone is used as a solvent because the byproduct, which is either NaCl or NaBr, they are insoluble in acetone and thus gets precipitated out, as a result of which the forward reaction is favored. This particular reaction, the Finkelstein reaction, is a reversible reaction. And using acetone as a solvent favors forward reaction because the byproduct NaCl or NaBr, which is formed, is precipitated out. So if you look at the reaction carefully, Rx is your any alkyl halide, where X could be chlorine or bromine, and this is being treated with sodium iodide, and here iodine is going to replace or substitute this chlorine or bromine atom, resulting in formation of alkyl iodide. Therefore, it's a nucleophilic substitution reaction and it is one of the most commonly used method for preparation of alkyl iodide. So, this reaction ko acche se yaad rakh le. It's a named reaction and quite important from the perspective of examination. Ab jo next method hai preparation of alkyl halides, वो है स्वार्ट्स रिएक्शन, और ये मेनली यूज होता है अल्काइल फ्लोराइड्स की प्रिपरेशन के लिए. दिस इज अगेन एन एग्जांपल ऑफ हेलोजन एक्सचेंज, सो अगेन अ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. नाउ अल्काइल फ्लोराइड्स आर प्रिपेयर्ड बाय हीटिंग अल्काइल क्लोराइड्स और ब्रोमाइड्स विथ मेटेलिक फ्लोराइड्स लाइक सिल्वर फ्लोराइड, एंटीमनी ट्राई फ्लोराइड, मर्क्यूरी फ्लोराइड और कोबाल्ट फ्लोराइड. So in this reaction, the fluoride from metallic fluoride will displace halide from the alkyl halide, leading to the formation of alkyl fluoride. Clear? It's a nucleophilic substitution reaction, jiske andar fluoride atom replace kar raha hai dusre halide atom ko alkyl halides mein se. And it is also known as Swarts reaction. So we have looked at the preparation of haloalkanes using halogen exchange. और दो method देखे हमने उसमें Finkelstein और Swarts reaction. अब हम लोग देखेंगे preparation of haloalkanes using hydrocarbons. Now when we say preparation of haloalkanes from hydrocarbons, we will look at four categories of reaction. पहला preparing haloalkanes using alkanes. दूसरे में हम haloalkanes prepare करेंगे using alkenes.
And the next two reactions are used for preparing haloarenes, जो कि हम prepare करेंगे either from arenes like benzene or toluene or from amines. So ये चार different hydrocarbons हैं जिससे हम लोग haloalkanes या haloarenes prepare करेंगे. So we will start with preparation from alkanes. Now the preparation from alkanes is called free radical halogenation. We all know that halogenation is the replacement of one or more hydrogen atoms in an organic compound by a halogen. So when we say free radical halogenation, it means halogenation which is being carried out by a free radical. A free radical kya hota hai? It's any atom, molecule or ion which has got unpaired valence electron. यानी किसी भी एटम आयन या मॉलिक्यूल के पास अगर अनपेयर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन है सो दैट इज नोन एज फ्री रेडिकल. और क्योंकि उसके पास अनपेयर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन है टिपिकली इट विल बी एक्सट्रीमली रिएक्टिव. क्लियर है? सो नाउ इन दिस पर्टिकुलर रिएक्शन इन द फर्स्ट स्टेप हेलोजन मॉलिक्यूल्स स्प्लिट्स टू गिव टू हेलोजन एटम्स ईच हैविंग अनपेयर्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन. और इन अदर वर्ड halogen molecule is giving you free radicals and this reaction takes place in presence of sunlight or ultraviolet light. Now in the next step these radical will react with alkane and substitute hydrogen atom. Now the drawback of this reaction is that there are many hydrogen atoms in alkane which can be substituted. Therefore the product which we get is not a pure one but it's a mixture of many isomeric monohalides and polyhalides. Jaise to niche example diya hua hai uske andar butane is made to react with chlorine aur isme humne do mono isomers dikha rakhe hain, ek chlorobutane and second 2-chlorobutane. इस एग्जांपल के अंदर मैंने पॉलीहैलाइड्स नहीं दिखाए बट अगर हम जो क्लोरीन की क्वांटिटी है क्लोरीन को हम एक्सेस में लेते हैं सो क्लोरीन विल रिप्लेस नॉट अ सिंगल हाइड्रोजन एटम बट मल्टीपल हाइड्रोजन एटम व्हिच वुड लीड टू फॉर्मेशन ऑफ डाईहैलाइड ट्राईहैलाइड एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो क्लियर है? अगर हम एक्सेस क्लोरीन यूज करते हैं या एक्सेस ब्रोमीन गैस यूज करेंगे तो एक नहीं एक से ज्यादा हाइड्रोजन एटम सब्सटीट्यूट हो जाएंगे और डाईहैलाइड्स ट्राईहैलाइड्स फॉर्म होंगे. जब लिमिटेड क्वांटिटी ऑफ हैलोजन यूज करेंगे तो मोनोहैलाइड्स फॉर्म होंगे बट मोनोहैलाइड्स के अंदर भी मल्टीपल आइसोमर्स आर पॉसिबल. सो दिस इज प्रिपरेशन ऑफ हेलोअल्केन्स यूजिंग अल्केन्स बाय फ्री रेडिकल हेलोजेनेशन. तो हमने प्रिपरेशन ऑफ हेलोअल्केन्स देख लिया फ्रॉम अल्केन्स. अब जो नेक्स्ट प्रिपरेशन हम देखेंगे दैट इज यूजिंग अल्कीन्स. अब अल्कीन्स के अंदर हम दो तरीके से हेलोअल्केन्स को प्रिपेयर कर सकते हैं. द फर्स्ट मेथड इज एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स. जब हम एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स की बात करेंगे तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा दैट इज अल्काइल हैलाइड्स. ठीक है? सो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स विल लीड टू फॉर्मेशन ऑफ अल्काइल हैलाइड्स एंड सेकेंडली इज द एडिशन ऑफ हेलोजन्स डायरेक्टली. अगर हम हेलोजन्स डायरेक्टली ऐड करेंगे तो इट विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ विसिनल डाई हैलाइड्स. इंपॉर्टेंट है कि हम हर वर्ड के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करें. जब हम एडिशन बोल रहे हैं तो इट्स वेरी ऑब्वियस कि द रिएक्शन विच वी टॉकिंग अबाउट इज एन एडिशन रिएक्शन विच मेक्स सेंस बिकॉज वी टॉकिंग अबाउट अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन. सेकेंडली विसिनल डाईहैलाइड्स. विसिनल डाईहैलाइड्स हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में देखा था कि डाईहैलाइड्स कैन बी ऑफ टू टाइप जेमिनल और विसिनल. विसिनल डाईहैलाइड्स के अंदर दोनों हेलोजन एटम विल बी ऑन टू डिफरेंट कार्बन एटम्स जबकि जेमिनल डाईहैलाइड्स के अंदर बोथ द हेलोजन एटम्स आर बॉन्डेड टू द सेम कार्बन एटम.
ठीक है। तो अब हम डिटेल में देखेंगे दोनों मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन्स यूजिंग अल्कीन्स। सो फर्स्ट वी विल लुक एट एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स टू प्रिपेयर अल्काइल हैलाइड्स। तो अल्कीन से हम हेलो अल्केन्स कैसे बनाएंगे? नाउ व्हेन अल्कीन्स रिएक्ट विथ हाइड्रोजन हैलाइड्स लाइक हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोजन ब्रोमाइड और हाइड्रोजन आयोडाइड, इट गिव्स कॉरस्पॉन्डिंग अल्काइल हैलाइड। इस रिएक्शन में क्या होगा कि हाइड्रोजन हैलाइड का हाइड्रोजन और हैलोजन एटम, जो कार्बन एटम्स डबली बॉन्डेड हैं अल्कीन के अंदर, उसमें जाकर अटैच हो जाएंगे। नाउ डिपेंडिंग अपॉन कि हाइड्रोजन एटम कौन से कार्बन एटम पर अटैच होता है और हैलोजन एटम कौन से कार्बन एटम पर अटैच होता है, वी मे गेट मोर देन वन प्रोडक्ट। देयरफॉर विच इज द प्रिडोमिनेंट प्रोडक्ट और विच इज द मेजर प्रोडक्ट, दैट इज डिसाइडेड एज पर मार्कोनिकोव रूल। अब मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है, ये हम लोग ने 11th में भी पढ़ा है। तो जस्ट टू रिकैप, मार्कोनिकोव रूल स्टेट्स कि अन एडिशन ऑफ अ प्रोटिक एसिड बेसिकली वन विच कंटेन्स हाइड्रोजन, लेट्स से, सो अन एडिशन ऑफ अ प्रोटिक एसिड टू एन एसिमेट्रिकल अल्कीन, अगर हम किसी एसिमेट्रिकल अल्कीन पे प्रोटिक एसिड को ऐड करते हैं, तो जो हाइड्रोजन है दैट विल गेट अटैच टू द कार्बन विच हैज गॉट मोर हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट्स, और जो हेलोजन एटम है या हैलाइड ग्रुप है दैट गेट्स अटैच टू द कार्बन जिसके मोर अल्काइल सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है। तो हाइड्रोजन अटैच होगा उस डबली बॉन्डेड कार्बन पर जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, और हैलाइड ग्रुप अटैच होगा उस कार्बन एटम पर जिसपे ज्यादा अल्काइल सब्स्टिट्यूएंट्स हैं। एक एग्जाम्पल देखते हैं। अब इस केस में ये हमारे पास प्रोपीन है। नाउ प्रोपीन में जो दो कार्बन विच विल बी इन्वॉल्व्ड इन एडिशन रिएक्शन आर ए दिस वन एंड सेकेंड दिस वन। अब ये वाला कार्बन पर हम देखें तो एक हाइड्रोजन है और एक अल्काइल ग्रुप है, और ये वाला जो कार्बन है इसमें दो हाइड्रोजन एटम है। मार्कोनिकोव रूल के बेसिस पे हाइड्रोजन किस पर अटैच होगा, उस कार्बन पर जिसके हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूएंट्स ज्यादा हैं। सो विच बेसिकली मीन हाइड्रोजन शुड अटैच टू दिस कार्बन एटम एंड हेलोजन एटम इन दिस केस आयोडीन विल गेट अटैच टू दिस कार्बन एटम जिसके पास अल्काइल सब्स्टिट्यूएंट ज्यादा है। सो दिस शुड बी द मेजर प्रोडक्ट फॉर्म CH3, or in other word, 2-iodopropane, and the minor product will be iodopropane or 1-iodopropane. Clear? Asymmetrical alkene, जिनको नहीं पता है, double bond के दोनों side अगर different alkyl groups हैं, तो वो asymmetrical alkene है. Okay? So this is an example of एसिमेट्रिकल अल्कीन। सिमेट्रिकल अल्कीन के अंदर एक ही प्रोडक्ट फॉर्म होगा, सो इट डज नॉट मेक एनी डिफरेंस एंड वी डू नॉट बॉदर अबाउट मार्कोनिकोव रूल इन दैट केस। क्लियर है? मार्कोनिकोव रूल कभी यूज करना है जब हम एसिमेट्रिकल अल्कीन की बात करें, क्योंकि उसी केस में मोर देन वन प्रोडक्ट इज पॉसिबल। सिमेट्रिकल अल्कीन के केस में एक ही प्रोडक्ट पॉसिबल है। एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, दैट इज ऑफ परऑक्साइड इफेक्ट और खराश इफेक्ट। अभी हमने देखा कि एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स फॉलो मार्कोनिकोव एडिशन, बट इन प्रेजेंस ऑफ परऑक्साइड, लेट्स से हाइड्रोजन परऑक्साइड, अगर हम ये रिएक्शन कैरी आउट करते हैं इन प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोजन परऑक्साइड, देन द एडिशन ऑफ हाइड्रोजन ब्रोमाइड टेक्स प्लेस contrary to Markovnikov's rule, यानी anti Markovnikov addition होता है। This is known as peroxide or खराश effect।
क्लियर है, ये इफेक्ट केवल HBr के लिए है, HCl एंड HI डज नॉट शो दिस इफेक्ट। HBr का अगर हम HBr को अगर हम ऐड कर रहे हैं इन प्रेजेंस ऑफ परऑक्साइड, सो द एडिशन टेक्स प्लेस अपोजिट टू व्हाट इज गिवन बाय मार्कोनिकोव रूल। एग्जांपल देख लेते हैं, यहां पर ये वन प्रोपीन है, अगर वन प्रोपीन के अंदर हम हाइड्रोजन ब्रोमाइड का एडिशन करते हैं और मार्कोनिकोव एडिशन होता है, तो हाइड्रोजन विल गो टू द कार्बन एटम जिसके पास ज़्यादा हाइड्रोजन एटम है, यानी यहाँ पर आएगा, और ब्रोमीन विल गो टू दिस कार्बन एटम गिविंग यू टू ब्रोमो प्रोपेन। बट क्यों अग ये रिएक्शन हम परऑक्साइड की प्रेजेंस में कैरी आउट कर रहे हैं, तो एंटी मार्कोनिकोव एडिशन होगा और हाइड्रोजन विल गेट एडेड टू दिस कार्बन जिसके पास हाइड्रोजन एटम कम है, एंड ब्रोमीन विल गेट एडेड टू the other carbon atom। ठीक है, this is important। इसके ऊपर क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हैं और तुम्हारे एनसीईआरटी बुक के पीछे भी इस चीज के ऊपर कुछ क्वेश्चन हैं। दो टेक्स्ट बुक के अंदर ये इफेक्ट कहीं पर मेंशनड नहीं है। सो रिमेंबर परऑक्साइड इफेक्ट एंड रिमेंबर दैट इट इज वैलिड ओनली फॉर HBr। नेक्स्ट मेथड है एडिशन ऑफ हैलोजन टू अल्कीन। जब हमने एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड की बात कर रहे थे तो द प्रोडक्ट विच वॉज गेटिंग फॉर्म्ड वॉज अल्काइल हैलाइड। जब हम हैलोजन की एडिशन की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली हाइड्रोजन तो ऐड हो नहीं रहा, दोनों हैलोजन एटम ही ऐड होंगे, तो द प्रोडक्ट विच वी गेट इज विसिनल डाई हैलाइड। विसिनल क्यों? बिकॉज दोनों हैलोजन एटम अलग अलग कार्बन के ऊपर अटैच होंगे। क्लियर है? अगेन रिएक्शन विथ आयोडीन इज टू स्लो एंड विथ क्लोरीन इज वेरी वायलेंट, सो वी आर मेनली इंटरेस्टेड इन रिएक्शन ऑफ अल्कीन्स विथ क्लोरीन एंड ब्रोमीन। सेम वॉज द केस इन फ्री रेडिकल हैलोजिनेशन ऑफ अल्केन, वहां पर भी हमें क्लोरीनेशन और ब्रोमिनेशन में ही इंटरेस्ट था। सेम ओवर हियर। सो लेट्स लुक एट एन एग्जाम्पल। नाउ इन दिस केस addition of bromine to ethene leads to the formation of 1,2-dibromoethane। एक bromine इस carbon पर attached हुआ, दूसरा bromine atom इस carbon पर, दोनों अलग अलग carbon atom पर attached हुए, इसलिए vicinal या vic dibromide। Now important thing to remember is that in this reaction solvent used is carbon tetrachloride which is an inert solvent। So inert solvent is used in this reaction and mainly the solvent used is carbon tetrachloride। Now why I took this reaction with bromine? अगर कुछ लोगों को याद है क्लास 10th के हम लोगों ने एक रिएक्शन पढ़ा था कि टेस्ट फॉर अनसैचुरेशन, और उसके अंदर हमने पढ़ा था डीकलराइजेशन ऑफ ब्रोमीन वाटर। सो दिस इज एग्जैक्टली द सेम रिएक्शन, क्योंकि ब्रोमीन का कलर ब्राउन होता है और जब ये एडिशन रिएक्शन अंडरगो करेगा तो जो ब्रोमीन का ब्राउन कलर है वो डिसअपियर हो जाएगा। सो दिस रिएक्शन इज ऑल्सो यूज एज अ टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन। क्लियर? सो वी हैव कंप्लीटेड प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन्स यूजिंग अल्केन्स एंड अल्कीन्स। एक बार रिवाइज करने के हिसाब से अल्कीन्स के अंदर हमने दो केस देखे, दोनों एडिशन रिएक्शन, एक एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड क्योंकि वो हाइड्रोजन हैलाइड का एडिशन है तो एक हाइड्रोजन एटम ऐड होगा और एक हैलोजन एटम, तो हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा वो मिलेगा अल्काइल हैलाइड। दूसरा था एडिशन ऑफ हैलोजन, क्योंकि हैलोजन ही ऐड हो रहा है तो दोनों एटम जो ऐड होंगे वो हैलोजन के होंगे तो हमें विसिनल डाइहैलाइड्स मिलेंगे। ठीक है, और अल्केन्स के अंदर जो मेथड हमने देखा था वो था फ्री रेडिकल हैलोजिनेशन। अब जो नेक्स्ट दो मेथड हैं फ्रॉम अरीन्स एंड अमीन्स, दे आर यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ हैलोअरीन्स या अराइल हैलाइड्स। सो वी विल लुक फर्स्ट एट द प्रिपरेशन ऑफ अराइल हैलाइड्स यूजिंग अरीन्स। नाउ लेट्स लुक एट द फर्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन हैलोअरीन्स
using arenes. This is an example of electrophilic substitution reaction where hydrogen atom of aromatic ring is getting substituted by a halogen atom. In the preparation of alkyl halides, we had seen the direct halogenation of alkanes. Here reaction or electrophilic substitution reaction of arenes, they are more or less similar in the sense that in both hydrogen atom is substituted by a halogen atom. Now we know that a benzene ring, the typical reaction is an electrophilic substitution reaction. This is due to negative charge center being there on the aromatic ring because of resonance. Now aryl chlorides and bromides can be prepared by electrophilic substitutions of arene. Now in this reaction, iron or ferric chloride, which are Lewis acids, are used as catalyst. And reaction is carried out in absence of light. Bahut important point hai ki reaction is carried out in absence of light and in presence of ferric chloride as catalyst. In do point ko yaad rakhe ki catalyst hai ferric chloride or it is being carried out in dark in absence of light. Now if we look at an example here, methyl benzene or toluene is being treated with a halogen in presence of catalyst and in darkness, and clearly we get two isomers, ortho and para. Now these two isomers can easily be separated because there is a vast difference in their boiling point. So by distillation they can be easily separated. Now this reaction is a reversible reaction, and therefore we require presence of an oxidizing agent like nitric acid to oxidize hydrogen chloride being formed. Okay? This reaction is reversible and hence requires presence of oxidizing agent like nitric acid to oxidize hydrogen iodide getting formed. So, ye clear this preparation of haloarenes from arenes. Now, if a same reaction is carried out in absence of catalyst and presence of sunlight, ध्यान से, अभी हमने जो reaction किया था, that was in presence of catalyst and absence of sunlight. अब इस reaction की conditions को उल्टा कर देते हैं, यानी catalyst हटा देते हैं और इसको carry out करते हैं in presence of sunlight. Then instead of hydrogen of aromatic ring getting substituted, it is the hydrogen of methyl substituent which gets substituted. Important है, जब हम ये reaction in absence of catalyst और in presence of sunlight करते हैं, तो जो hydrogen atom है methyl ring का, वो substitute होगा, ना कि hydrogen atom of the aromatic ring. So the compound which you will get is not a haloarene but a benzylic halide. Clear? So we have looked at the preparation of haloarenes from arenes. Important point jai tha, the reaction condition, presence of catalyst, absence of catalyst, in darkness, in sunlight. Ek case mein haloarene form ho raha tha, dusre case mein benzylic halide. Aur haloarene ke case mein ortho aur para isomer dono form hote hain, which can be easily separated by distillation because of their vast difference in boiling point. अब जो next preparation of haloarenes है, वो है from amines. The second method of preparation of haloarenes, that is known as Sandmeyer's reaction. In Sandmeyer's reaction, involves displacement of diazonium group by chlorine
और ब्रोमीन इन प्रेजेंस ऑफ क्यूप्रस सॉल्ट. अब ये जो डाइजोनियम सॉल्ट है दैट इटसेल्फ इज फॉर्म्ड जब हम किसी एरोमेटिक अमीन को डिसॉल्व करते हैं कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड जैसे लेट्स से HCl, HBr या HI में एंड इट इज ट्रीटेड विथ सोडियम नाइट्राइड. मतलब डाइजोनियम सॉल्ट प्रिपेयर करने के लिए हम एरोमेटिक अमीन लेंगे, उसको कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड के अंदर डिसॉल्व कर लेंगे. कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड हो गया तुम्हारा एसिड ऑफ लेट्स से सॉल्यूशन ऑफ HCl और HBr और HI एंड देन इट इज ट्रीटेड विथ सोडियम नाइट्राइड. लेट्स लुक एट द रिएक्शन. ये तुम्हारा अमीन है राइट. अमीन यानी NH2 ग्रुप इज प्रेजेंट ओवर देयर. इसको हमने डिसॉल्व किया सो सॉल्यूशन बनाया विथ HX. यहां पर X HCl हो सकता है, HBr हो सकता है या HI हो सकता है और इसको हम ट्रीट कर रहे हैं सोडियम नाइट्राइड के साथ. तो फर्स्ट स्टेप में क्या होगा कि एक डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा, डाइजोनियम हैलाइड. ठीक है, दिस इज डाइजोनियम हैलाइड. तो ये जो डाइजोनियम हैलाइड बना है इसके अंदर अब हम ये डाइजोनियम ग्रुप को रिप्लेस करेंगे किससे, हेलोजन से. और इसके लिए हमें रिक्वायर्ड होगा क्यूप्रस हैलाइड. ठीक है, तो जब हम रिप्लेस कर रहे हैं, जब हम रिप्लेस कर रहे हैं ब्रोमीन या क्लोरीन से तब हमें क्यूप्रस हैलाइड का रिक्वायरमेंट होगा, यानी क्यूप्रस क्लोराइड या क्यूप्रस ब्रोमाइड रिक्वायर्ड होगा. बट जब हम आयोडीन से रिप्लेस कर रहे हैं तो देन वी डू नॉट नीड क्यूप्रस सॉल्ट. ठीक है, रिप्लेसमेंट ऑफ डाइजोनियम ग्रुप बाय आयोडीन डज नॉट रिक्वायर प्रेजेंस ऑफ क्यूप्रस हैलाइड. इट कैन सिंपली बी डन बाय शेकिंग द डाइजोनियम सॉल्ट विथ पोटेशियम आयोडाइड. ठीक है, क्लियर है. तो जो सैंडमेयर रिएक्शन है इसमें दो स्टेप है. पहला है फॉर्मेशन ऑफ डाइजोनियम सॉल्ट फ्रॉम एरोमेटिक अमीन विच इज डन बाय रिएक्शन ऑफ एरोमेटिक अमीन विथ सोडियम नाइट्राइड. और इसके लिए हम एरोमेटिक अमीन को डिसॉल्व करते हैं किसी मिनरल एसिड के अंदर. एंड वंस द डाइजोनियम सॉल्ट इज फॉर्म्ड द डाइजोनियम ग्रुप को हम रिप्लेस करते हैं हेलोजन से. क्लोरीन और ब्रोमीन से रिप्लेस करने के लिए हमें क्यूप्रस सॉल्ट चाहिए, क्यूप्रस हैलाइड चाहिए. बट आयोडीन से रिप्लेस करने के लिए वी डू नॉट नीड क्यूप्रस हैलाइड. इट कैन सिंपली बी डन बाय शेकिंग विद पोटेशियम आयोडाइड. नाउ वी विल लुक एट द फाइनल मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्कीन्स यूजिंग एल्कोहल. नाउ दिस इज वन ऑफ द मोस्ट कॉमनली यूज मेथड ऑफ प्रिपरेशन ऑफ एल्कोहल्स बिकॉज ऑफ इजी अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटीरियल विच इज एल्कोहल. Now, haloalkanes can be prepared from alcohols using different techniques. That is, by using hydrogen halides, or using phosphorus halides, or using thionyl chloride. Now, what is common among all the three reactions is the type of reaction which is happening. In tino cases ke andar, alcohol nucleophilic substitution reaction show karta hai. और न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन हम लोगों ने पहले के लेक्चर्स में कवर कर लिया है. न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में क्या होगा, जो अल्कोहल का OH ग्रुप है दैट विल गेट सब्सटीट्यूटेड बाय हैलोजन. और क्योंकि दोनों न्यूक्लियोफाइल है इसलिए इट्स अ न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन. तो जो हैलोजन चाहिए हमें OH ग्रुप को सब्सटीट्यूट करने के लिए दैट कैन बी ऑब्टेन फ्रॉम ईदर हाइड्रोजन हैलाइड और फॉस्फोरस हैलाइड और थियोनाइल क्लोराइड. नाउ हाउ टू मेक एल्कोहल यूजिंग थियोनाइल क्लोराइड. और ये मेथड सबसे प्रेफर्ड मेथड है बिकॉज इसके अंदर जो बाय प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं वो गैशियस स्टेट के अंदर होते हैं तो वो इजीली एस्केप आउट हो जाएंगे. तो जो अल्काइल हैलाइड हमको मिलेगा दैट विल बी वेरी प्योर. क्लियर है, ये प्रेफर्ड मेथड क्यों है, क्योंकि इसके अंदर जो बाय प्रोडक्ट हैं वो गैशियस हैं तो इजीली एस्केप आउट हो जाएंगे और जो एल्काइल हैलाइड रहेगा दैट विल बी वेरी वेरी प्योर.
एंड दिस इज द रिएक्शन. स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन है. एल्कोहल, इसमें OH ग्रुप सब्सटीट्यूट हो गया क्लोरीन ग्रुप से, और जो दो बाय प्रोडक्ट बने सल्फर डाइऑक्साइड दैट इज ऑल्सो अ गैस एंड HCl दैट इज ऑल्सो इन वेपर फॉर्म. तो दिस इज वाई प्रिपरेशन ऑफ हेलोअल्केन्स यूजिंग थायोनाइल क्लोराइड इज अ प्रेफर्ड मेथड. नेक्स्ट मेथड इज टू यूज फॉस्फोरस हेलाइड्स. अब इसके अंदर जो क्लोरो अल्केन्स हैं दे आर मेड बाय रिएक्टिंग एल्कोहल विथ फॉस्फोरस ट्राई क्लोराइड PClIII. तो क्लोरो अल्केन बनता है रिएक्शन ऑफ एल्कोहल विथ फॉस्फोरस ट्राई क्लोराइड. जब हमें ब्रोमो अल्केन या आयोडो अल्केन बनाना है तो हम डायरेक्टली फॉस्फोरस ट्राई ब्रोमाइड या फॉस्फोरस ट्राई आयोडाइड यूज नहीं कर सकते बिकॉज दे आर वेरी अनस्टेबल. सो क्योंकि वो अनस्टेबल है इसलिए वी प्रिपेयर देम राइट एट द टाइम ऑफ रिएक्शन, यानी दे आर प्रिपेयर्ड इन C2. इन C2 का मतलब है उसी समय पर, ठीक है. तो फॉस्फोरस ट्राई ब्रोमाइड एंड फॉस्फोरस ट्राई आयोडाइड बींग अनस्टेबल आर प्रिपेयर्ड इन C2. और कैसे प्रिपेयर करेंगे? By action of red phosphorus on bromine and iodine respectively. Red phosphorus जब bromine या iodine से react करेगा तो we will get phosphorus tribromide and phosphorus iodide respectively. इस method के अंदर alcohol is heated under reflux with mixture of red phosphorus and either bromine or आयोडीन. तो फॉस्फोरस पहले रिएक्ट करेगा ब्रोमीन और आयोडीन से टू प्रोड्यूस फॉस्फोरस ट्राईहैलाइड विच रिप्लेसेस द हाइड्रोक्सिल ग्रुप. अगेन अ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन है. हेलोजन फ्रॉम फॉस्फोरस हैलाइड रिप्लेसेस द OH ग्रुप फ्रॉम एल्कोहल. अब हम फाइनली देखेंगे कि हाउ टू प्रिपेयर हेलो अल्केन्स यूजिंग हाइड्रोजन हैलाइड्स एंड एल्कोहल. नाउ फॉर गिवन एल्कोहल द रिएक्टिविटी ऑफ हेलोजन एसिड्स डिक्रीजेस इन द ऑर्डर ऑफ HI फॉलोड बाय HBr फॉलोड बाय HCl. व्हाई डू यू थिंक HI इज मोर रिएक्टिव देन HCl? ये हम लोग ने डिस्कस किया था शायद इनिशियल फ्यू लेक्चर्स के अंदर भी. रीजन सिंपल है. इफ यू कंपेयर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ क्लोरीन ब्रोमीन एंड आयोडीन, वी नो क्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन ब्रोमीन विच इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन आयोडीन. फर्स्ट पॉइंट. सेकंड पॉइंट, इन टर्म्स ऑफ साइज क्लोरीन इज द स्मॉलेस्ट एंड आयोडीन इज द बिगेस्ट. सो व्हेन हाइड्रोजन फॉर्म्स बॉन्ड विथ क्लोरीन द पोलर नेचर ऑफ दिस बॉन्ड इज फार ग्रेटर देन द पोलर नेचर ऑफ HI बॉन्ड ड्यू टू द डिफरेंस इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा उतना ज़्यादा बॉन्ड पोलर होगा. तो हाइड्रोजन एंड क्लोरीन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा है तो बॉन्ड ज़्यादा पोलर है. ज़्यादा पोलर है तो उसके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा स्ट्रांग होगा. सेकेंड पॉइंट, क्योंकि क्लोरीन का साइज छोटा है तो बॉन्ड लेंथ भी छोटी होगी. सो बिकॉज ऑफ दीज टू फैक्टर हाइड्रोजन क्लोरीन बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रांग होगा, उसको ब्रेक करना एज कंपेयर टू हाइड्रोजन आयोडीन बॉन्ड थोड़ा मुश्किल होगा. देयरफॉर रिएक्टिविटी ऑफ HI इज मोर देन HBr इज मोर देन HCl. इवन इन टर्म्स ऑफ एसिडिक स्ट्रेंथ वी ऑलवेज से कि HI की एसिडिक स्ट्रेंथ इज मोर देन HBr इज मोर देन HCl. तो क्लियर है कि HI विल बी स्ट्रॉन्गर देन मोर रिएक्टिव देन HBr विल बी मोर रिएक्टिव देन HCl. सेकेंड पॉइंट, दीज रिएक्शंस आर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. मैकेनिज्म डिपेंडिंग अपॉन द नेचर ऑफ एल्कोहल. टर्शरी एल्कोहल होगा SN1, प्राइमरी होगा SN2. थर्ड, टर्शरी एल्कोहल्स आर मोर रिएक्टिव देन सेकेंडरी एंड प्राइमरी एल्कोहल. तो ये तीन पॉइंट याद रखो. ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी ऑफ डिफरेंट हैलोजन एसिड, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, मैकेनिज्म विल डिपेंड अपॉन नेचर ऑफ एल्कोहल और
tertiary alcohols are more reactive than secondary and primary alcohol. Now let's look at the formation of chloroalkane. Now we know that hydrogen chloride is the least reactive among the three halogen acid. So when we are preparing chloroalkane, we would need a catalyst, and this catalyst is zinc chloride. So zinc chloride is required as the catalyst in the preparation of chloroalkane. Jabki bromoalkane or iodoalkane ki preparation mein no catalyst is required because they are more reactive. Important point. Second, tertiary chloroalkane can be prepared easily by shaking the corresponding alcohol with concentrated HCl. मतलब simply shake करने पर ही tertiary chloroalkane बन जाएगा. इसके अंदर catalyst भी required नहीं होगा, पर primary और secondary chloroalkane बनाने के लिए catalyst will be required. तो दोनों properties used हो गई कि tertiary alcohol ज़्यादा reactive है, इसलिए without catalyst reaction हो गया, लेकिन primary और secondary कम reactive हैं, इसलिए catalyst लगा, ठीक है? तो reaction is straightforward, substitution of OH group by chlorine group in presence of ZnCl2. अब देखते हैं bromoalkane की preparation. Bromoalkane की preparation भी similar है, but इसके अंदर कोई catalyst required नहीं होगा. दूसरा important point, we don't take HBr directly, but HBr is again produced in C2. मतलब उसी time पर produce करते हैं. और कैसे produce करेंगे? By reaction of sodium bromide with concentrated H2SO4. Sodium bromide का reaction with concentrated H2SO4. Now this will give you hydrogen bromide, which will react with alcohol to give bromoalkane. ठीक है, तो डिफरेंस क्या है क्लोरोअल्केन ब्रोमोअल्केन प्रोड्यूस करने में? क्लोरोअल्केन टर्शियरी क्लोरोअल्केन के अलावा कोई भी क्लोरोअल्केन हम प्रोड्यूस कर रहे थे उसमें कैटलिस्ट लग रहा था. सेकेंडली, उसके अंदर हम हाइड्रोजन क्लोराइड डायरेक्टली यूज कर रहे थे. ब्रोमोअल्केन के अंदर कोई कैटलिस्ट नहीं लग रहा है, और HBr इज प्रोड्यूस्ड बाय द रिएक्शन ऑफ KBr और NaBr विद कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4. सो दिस इज द रिएक्शन. सेम है, अगेन OH ग्रुप इज गेटिंग सब्स्टिट्यूटेड बाय ब्रोमीन. OH ग्रुप इज गेटिंग सब्स्टिट्यूटेड बाय ब्रोमीन, एंड द बाय प्रोडक्ट आर सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट एंड वाटर. तो ये हो गया आपका ब्रोमो अल्केन. मैकेनिज्म मोर और लेस सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है. थर्ड एंड फाइनली, प्रिपरेशन ऑफ आयोडो अल्केन. इसमें भी मेथड एग्जैक्टली सेम है जो हमने ब्रोमो अल्केन में यूज किया है, कि हम हाइड्रोजन आयोडाइड को डायरेक्टली यूज नहीं कर रहे हैं, बट उसको भी इन सी टू प्रिपेयर कर रहे हैं बाय रिएक्शन ऑफ पोटेशियम आयोडाइड एंड फॉस्फोरिक एसिड. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ब्रोमो अल्केन, सॉरी, हाइड्रोजन ब्रोमाइड प्रोड्यूस करने के लिए हमने सल्फोरिक एसिड यूज किया था, बट हाइड्रोजन आयोडाइड यूज करने के लिए हम लोग फॉस्फोरिक एसिड का यूज कर रहे हैं. एंड द रीजन बीइंग, अगर हम सल्फ्यूरिक एसिड यूज करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, एंड इट विल ऑक्सीडाइज हाइड्रोजन आयोडाइड टू आयोडीन. और अगर हाइड्रोजन आयोडाइड को आयोडीन में कन्वर्ट कर देगा तो रिएक्शन कैसे होगा? वी नीड हाइड्रोजन आयोडाइड फॉर रिएक्शन, राइट? So to make sure that hydrogen iodide does not get oxidized to iodine, we use phosphoric acid. Sulfuric acid hydrogen bromide को oxidize नहीं कर पाता, या अगर करेगा भी तो भी थोड़ा सा limited quantity को ही oxidize कर पाएगा, पूरे hydrogen bromide को oxidize नहीं कर पाएगा. Clear है? Right. So we have discussed
all the methods of preparation of haloalkanes and haloarenes, which are part of your class 12th course. तो एक बार मैं ब्रीफली इसको समराइज कर देता हूँ. आई विल स्टार्ट विथ एल्कोहल. रादर देर आर फोर डिफरेंट वेज ऑफ प्रिपेयरिंग हेलोअल्केन्स. इसमें मैंने हेलोअरेंस अभी ऐड नहीं किया है. तो हेलोअल्केन्स या तो हम एल्कोहल से बना सकते हैं, या अल्केन से, या अल्कीन से, या हेलोजन एक्सचेंज से. चार मेथड हो गए, एल्कोहल, अल्केन्स, अल्कीन्स और हेलोजन एक्सचेंज. एल्कोहल में तीन डिफरेंट मेथड्स थे, थियोनाइल क्लोराइड, फॉस्फोरस हैलाइड्स और हाइड्रोजन हैलाइड्स से. प्रेफर्ड मेथड था थियोनाइल क्लोराइड, क्योंकि बाय प्रोडक्ट गैशियस थे, तो यील्ड ऑफ अल्काइल हैलाइड वॉज वेरी प्योर. फॉस्फोरस हैलाइड के अंदर मेन पॉइंट था कि फॉस्फोरस ट्राइब्रोमाइड और फॉस्फोरस ट्राईआयोडाइड को हम इन सीटू प्रिपेयर कर रहे थे. हाइड्रोजन हैलाइड से केस के अंदर हमने ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी देखा कि एच आई इज मोर रिएक्टिव देन एच बी आर इज मोर रिएक्टिव देन एच सी एल. फिर एच बी आर और एच आई हमने इन सीटू प्रिपेयर किया. एच बी आर प्रोड्यूस करने के लिए हमने एच टू एस ओ फोर को रिएक्ट करवाया था एन ए बी आर या के बी आर के साथ, पर एच आई प्रोड्यूस करने के लिए हमने फॉस्फोरिक एसिड यूज किया था, बिकॉज एच टू एस ओ फोर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है और वो एच आई प्रोड्यूस को आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है. राइट. पर सबसे पहले हमने देखा था प्रिपेरेशन फ्रॉम अल्केन्स. अल्केन्स के अंदर फ्री रेडिकल हेलोजेनेशन से रिएक्शन हो रहा था इन प्रेजेंस ऑफ अल्ट्रावायलेट लाइट. पर इसका ड्रॉबैक क्या था कि वी आर गेटिंग अ मिक्सचर ऑफ मोनो एंड पॉली हेलो अल्केन्स. ठीक है, ये इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक था. फिर हमने अल्कीन से प्रिपरेशन देखी थी. अल्कीन से प्रिपरेशन के दो मेथड थे, एक एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड्स और दूसरा एडिशन ऑफ हेलोजन. दोनों एडिशन रिएक्शन है, एक में हाइड्रोजन प्लस हेलोजन एटम ऐड हो रहा है तो हमें अल्काइल हैलाइड मिल रहा था. एक के अंदर केवल हेलोजन एटम ऐड हो रहा है तो हमें विक्सिनल डाइहैलाइड मिल रहा था. एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड कौन सा प्रोसेस फॉलो कर रहा था? मॉर्कनिकोव. पर अगर हम वही रिएक्शन को हाइड्रोजन परऑक्साइड की प्रेजेंस में कैरी आउट करते थे तो वह एंटी मॉर्कनिकोव एडिशन या एंटी मॉर्कनिकोव रूल फॉलो करता है. और फाइनली हेलोजन एक्सचेंज. हेलोजन एक्सचेंज हमने दो रिएक्शन देखे थे फॉर अल्काइल आयोडाइड्स एंड अल्काइल फ्लोराइड. अल्काइल आयोडाइड्स के लिए फिंकलस्टेन रिएक्शन और अल्काइल फ्लोराइड के लिए स्वार्ट्स रिएक्शन. अल्काइल आयोडाइड की प्रिपरेशन फिंकलस्टेन रिएक्शन की प्रिपरेशन में हमने अल्काइल हैलाइड यानी अल्काइल क्लोराइड अल्काइल ब्रोमाइड को ट्रीट किया था सोडियम आयोडाइड के साथ इन एसीटोन. और स्वार्ट्स रिएक्शन में मेटेलिक क्लोराइड्स को हमने ट्रीट किया था अल्काइल हैलाइड्स के साथ. तो दीज आर द वेरियस मेथड्स ऑफ प्रिपेयरिंग हेलो अल्केन्स फ्रॉम डिफरेंट रिएजेंट्स. हेलो अरिन्स प्रिपेयर करने के लिए हमें दो मेथड देखें. हेलो अरिन्स के अंदर जो हमने पहला मेथड देखा था दैट वॉज इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. इसके अंदर अराइल हैलाइड्स भी बन रहे थे और बेंजाइलिक हैलाइड भी बन सकता है डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशंस ऑफ रिएक्शन. इन एब्सेंस ऑफ सनलाइट एंड प्रेजेंस ऑफ फेरिक क्लोराइड वी आर गेटिंग अराइल हैलाइड, वेयर एज इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड एब्सेंस ऑफ फेरिक क्लोराइड वी आर गेटिंग बेंजाइलिक हैलाइड. ठीक है, एंड द सेकेंड रिएक्शन वॉज सैंडमेयर्स रिएक्शन, जिसके अंदर हमने फ्रेशली प्रिपेयर डाइजोनियम सॉल्ट यूज किया था एंड दिस डाइजोनियम सॉल्ट वॉज प्रिपेयर यूजिंग प्राइमरी अमीन. एंड फाइनली डाइजोनियम ग्रुप को हमने रिप्लेस कर दिया था हेलोजन से बाय शेकिंग इट विथ क्यूप्रस हैलाइड इन केस ऑफ क्लोरीन एंड ब्रोमीन एंड बाय शेकिंग इट विथ पोटेशियम आयोडाइड इन केस ऑफ आयोडीन. तो ये सारे मेथड्स हो गए आपके प्रिपरेशन ऑफ
हेलो अल्केन्स और हेलो अरीन्स के। तो इनको अच्छे से याद कर लें, नेम्ड रिएक्शन को याद कर लें, कंडीशंस ऑफ रिएक्शंस को याद कर लें, एंड व्हाट आर द काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स फॉर्म्ड व्हेन द कंडीशंस आर चेंज्ड, उसको ध्यान से देख लें। सो विद दिस लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड नाउ द इंट्रोडक्टरी पार्ट, वी हैव कंप्लीटेड द प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन्स एंड हेलो अरीन्स, एंड वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड द रिएक्शंस विच हेलो अल्केन्स एंड हेलो अरीन्स अंडर गो। देर विल बी अ स्मॉल लेक्चर ऑन द एप्लीकेशन ऑफ हेलो अल्केन्स एंड हेलो अरीन्स इन अवर डेली लाइफ, एंड विद दैट वी विल कंक्लूड दिस चैप्टर ऑन हेलो अल्केन्स एंड हेलो अरीन्स। सो कीप स्टडिंग एंड कीप सेफ। थैंक यू।